छींक और जमाई के वक्त क्या करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद। बस जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर मुसलमान के लिए जो उसे सुने वरहमुक अल्लाह कहे ज़रूरी है। अब रही जमात की बात, तो जिस किसी को जमाई आए उसे चाहिए कि वो अपनी ताकत भर उसे रोके और हाँ हाँ की आवाज़ ना कहे, क्योंकि ये शैतान की तरफ से है और शैतान इससे हंसता है। अस्तगफिरुल्लाह। ऐसे वीडियो के लिए हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो करना ना भूले।